सोते टाइम तेज तेज खर्राटे आने, मुंह खोल करके तेज खर्राटे लेते हैं, अड़ोसी पड़ोसी घर वाले परेशान हो जाते हैं। आसानी से इसको ठीक कर सकते हैं। खर्राटे आना, खर्राटे आने में होता ज़्यादातर ये होता है, नाक की मांस बढ़ जाना, सांस लेने में तकलीफ़ें आएंगी, कितने लोग बोलते हैं नाक की हड्डी बढ़ जाए। तो इसमें ये 2 प्राणायाम आपको करने हैं, बहुत चमत्कारी लाभ मिलेगा। कैसे करना है? गले को सिकुड़ते हुए उज्जाई प्राणायाम करना है। कैसे? गले को टाइट करते हुए ऐसे करना है। स्टार्टिंग में आप ऐसे ही करते जाइए, क्योंकि जब फर्स्ट बार करेंगे तो गला जो है, यहाँ से आपको बार बार खांसी आएगी। तो खांसी से घबराना नहीं है, खांसी आते जाए, आप थोड़ा सा रिलैक्स होकर के फिर इसको करते जाइए। दूसरा, आपको ये अनुलोम विलोम करना है इसके साथ में। लेफ्ट से भरना है, राइट से खाली करना है, राइट से लेना है और फिर लेफ्ट से खाली करना है। ये प्रक्रिया आपको 15 मिनट करना है। और जो पहले वाला था उज्जाई प्राणायाम कैसे करना है फिर से दिखाता हूँ। इस तरीके से करके लंबा गहरा सांस भरना है। कैसे? और इसको यहाँ लगा देना है, यहाँ लगा करके, और जब आप थकान से होने लगे तो दाहिना नाक को बंद करके सांस को बाहर निकाल देंगे। देखना है ध्यान से, विधि सही रहेगी, करने का तरीका सही होगा, लाभ 100% मिलेंगे। साथ में आप देसी गाय के बिलौने वाले घी नाक में 2-2 बूंद डाल के रात को सो जाएं। हफ्ता दिन करने पे ही आपको काफ़ी रिलीफ मिल जाएगा। रेगुलर रखेंगे, जड़ से ख़त्म हो जाएगी। वीडियो अच्छा लगे, ज़रूरतमंद को ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। सभी को नमस्कार।